10 नहीं हुई। 10 भैया तो पाया था। तो कब ना चला लौकत अब है लौकी तीन हुई 10 प्लस 3 16 3 करते 16 भैया 1 2 3 4 4 9 12 को लिखो तो 11 को बुझन लड़का बनाए वाला होई उस समझ में से खलील दे ऋषि जल्दी दे रुकाइए ध्यान वीडियो देखो हई हो 1 2 3 चल 4 क्या हो मैं कहा तो 5 कर दे जाता है 6 दे ना इधर 8 गुणे 2 करके 16 छः लिख ले बड़ा कहाँ रे 8 गुणे 2 बराबर 6 8 गुणे 2 बराबर 16 हो गए ये मैंने हुई 3 4 5 6 7 8 16 32 है